नज़दीक से, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डर रहता है। और आज मैं खुद अकेला आया हूँ, तो आपको दिखाता हूँ मैं कुआं। तो देख सकते हो गाइस, ये कुआं। अरे बाप रे, भागो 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 भागो, अरे बाप रे, पीछे क्या पड़ गया, भागो भागो भागो। हेलो गाइस, तो देखिए अभी हम जा रहे हैं फ्रेश होने, यानी समझ सकते हो आप, बाहर होने लेटरिन जा रहे हैं डिब्बा लेके। और इधर हमारा विराट भी आया है, तो विराट तो यहीं बैठ गया है। और अभी हम चलते हैं आगे, कल ही जो बैठेंगे है ना, मुझे आया हूँ। तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं लेटरिन करने। और आपको पता है कि गांव में तो सब खुले में ही जाते हैं, हमारे यहाँ पर लेटरिन नहीं है। तो आपको बताते हैं, हम जंगल में जाते हैं हमारे। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं फ्रेश होने। और आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि हमारी तरफ इधर एक भूतिया कुआं है। तो आपको बताता हूँ मैं भूतिया कुआं, आज मैं आपको दिखाऊंगा भूतिया कुआं जहाँ पर कोई नहीं जाता है। तो चलते हैं अपन आज उधर की तरफ ही। और अभी शाम पड़ चुकी है, अंधेरा भी होने वाला है, थोड़ा डर हमें भी लग रहा है, लेकिन चलते हैं, बताते हैं आपको आज भूतिया कुआं। और उधर ही हम फ्रेश भी हो लेंगे। तो देखिए इधर कितनी हरियाली है जिधर हम जा रहे हैं फ्रेश होने। गाइस देख सकते हो हमारे घर के पीछे बहुत सारा जंगल है, और इधर पहाड़ भी है। और इधर ही वो कहते हैं ना जो भूतिया कुआं, वो भी इधर ही है। तो अभी अपन उसके बहुत निकट आ चुके हैं। पहले अपन ऐसे करते हैं, मैं आपको भूतिया कुआं दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद में वापस आके इधर फ्रेश होऊंगा। गाइस देख सकते हो आप, जो वो पीछे दिख रहा है वो ये कुआं है। तो चलते हैं अपन कुएं के पास, मैं दिखाता हूँ आपको कुआं। गाइस तो अभी हम कुएं के पास आ चुके हैं, और अभी हमारे को बहुत डर लग रहा है, और हम को बहुत डर लग रहा है, फिर भी चलते हैं, हम दिखाते हैं आपको कुएं को नज़दीक से। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डर रहता है, और आज मैं खुद अकेला आया हूँ, तो आपको दिखाता हूँ मैं कुआं। तो देख सकते हो गाइस ये कुआं। अरे बाप रे, भागो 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 भागो, अरे बाप रे, पीछे क्या पड़ गया, भागो भागो भागो। इसमें आपको बता नहीं सकता कि मेरे साथ अचानक ऐसा हुआ कि उसमें से, जैसे आपने कैमरे में देखा हो कि क्या पता आपको कैमरे में दिखा या ना दिखा, लेकिन उसके अंदर से जैसे कोई काला काला बाहर निकला हो, तो हमको भागना पड़ा वहाँ से। आपको दिखाया मैंने भूतिया कुआं, तो आप देख सकते हो। तभी हम चलते हैं घर पे, अब हम यहाँ नहीं रुकेंगे, तो चलते हैं घर पे। तो अपन घर पे पहुँच चुके हैं, इधर चलते हैं। तो गाइस देख सकते हो, ये इसको बोलते हैं हमारे यहाँ पर भूतिया कुआं। तो यहाँ पर रात को आने से सभी घबराते हैं, और अभी हम भी इधर बहुत मुश्किल से आ पाए हैं, क्योंकि डर तो हमें भी लग रहा है, लेकिन मैंने सोचा कि फ्रेश होने जाए तो अपन बता ही दे देते हैं कि हमारे गांव में एक भूतिया कुआं भी है। तो चलते हैं अभी, अब फ्रेश हो लेते हैं अपन। और देख सकते हो हमारे इधर का नज़ारा, कितना पहाड़ी क्षेत्र इलाका है। तो गाइस आपको हमारी ये जगह कैसी लगी, आपको ये जगह पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।